शिप वालों की ऐसी भी क्या मजबूरी है जो इतने बड़े ओशन में भी ये 50 से ऊपर की स्पीड नहीं ले जाते। और ऐसा नहीं है कि ये कर नहीं सकते, शिप का इंजन और प्रोपेलर तो इतना पावरफुल होता है कि वो लाखों किलो के शिप को भी 200 से 300 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पर आराम से चला पाए। तो शिप की स्पीड बहुत कैलकुलेशंस करके फिक्स की जाती है, क्योंकि शिप की स्पीड को हम जितना बढ़ाएंगे उसका फ्यूल कंजप्शन उतनी तेज़ी से ही मल्टीप्लाई होगा और शिप को रिटायर भी जल्दी करना पड़ेगा, जिसमें करोड़ों का नुकसान है।